किसानों के हित के लिए कोतरी हम मेहनत करजे, કેટલી બધી મહેનત કરે, પણ આ વેપારી, આ સબ્જી ખાવાવાળા જે પણ હોય ये ऊपरी मन से महिला जोड़े व्यवहार करे। 10 रुपये की सब्जी लेना हो, वाटे को इधर उधर कर देते हैं। हर व्यापारी अगर तोल पे दे सकता है तो हमारी महिलाएं, हमारे किसान, हमारी सब्जी, हमारा बीज, हमारा पका हुआ अनाज, हमारा भी तोल पे जाना चाहिए। हर बार कहीं न कहीं किसान इतनी मेहनत करता है, उसके बाद भी उसका दाम नहीं मिलता है। वो महिलाएं, वो किसान आज बहुत परेशान हैं। उनकी सारी फसल खराब हो चुकी है। उसके चलते भी आपको सुबह सुबह 6 बजे ताज़ी सब्जी मिल पाती है। आपके घर में 4000 की गोली खा सकते हैं, आपके घर में 18 लाख की गाड़ी हो सकती है, लेकिन जब सब्जी लेने जाते हैं उस वक्त उसके साथ जो व्यवहार करते हैं वो ठीक नहीं करते। मैं सभी जिलों के, चाहे झाबुआ हो, अलीराजपुर हो, धार हो, बड़वानी हो, सभी जिलों के किसानों से आह्वान करता हूँ। किसान बहुत एक मेहनत से अपनी फसल उगाता है, लेकिन उसका भाव जब सही नहीं मिलता है तो एक जिस प्रकार से अपने बालक को बड़ा करते हैं उस प्रकार से पौधे को बड़ा करते हैं, लेकिन कुछ व्यापारी के, कुछ लोगों के कारण उस महिला का सम्मान, उस किसान का सम्मान आज नहीं है। मैं ऐसे सामाजिक संगठन से जुड़े युवाओं से अपील करता हूँ, उस महिला का साथ देने की आवश्यकता है, उस किसान की साथ देने की आवश्यकता है। हम लोग उसका कंधा से कंधा मिलाए और जितनी भी हमारी सब्जी है, जितने भी हमारे पका हुआ अनाज है, वो उचित मूल्य में जाना चाहिए। कैसे? अगर कोई व्यापारी अगर 1 किलो मूंग भी देता है तो एक अनाज भी वापस उठा के रख लेता है, लेकिन जब हम देते हैं तो 4 वाटे को इकट्ठा कर दिया जाता है। उसमें से अच्छी अच्छी सब्जी निकाल के हमारे से लेने की कोशिश की जाती है। मैं कहीं भेदभाव नहीं कर रहा हूँ, जो मिलना चाहिए सम्मान वो मिलना चाहिए। मेरे एक ही उम्मीद है, ऐसे हजारों युवाओं से अपील करता हूँ। आज किसान परेशान है, किसान के साथ खड़ा होने की ज़रूरत है। इसलिए चाहे कट्ठीवाड़ा हो, आमकुट हो, जोबट हो, फूलमाल हो, छकला हो, सोंडवा हो, वालपुर हो, नानपुर हो, अलीराजपुर हो, जोबट हो, आमवा हो, हम उस किसान के साथ खड़े रहेंगे जो अपनी सब्जी ताज़ी लेकर आते हैं। मैं किसी का विरोध भी नहीं कर रहा हूँ, यही आवाज़ एक बुलंद करने की ज़रूरत है, क्योंकि इतनी किसान मेहनत करने के बाद भी उसका जवाब सही दाम नहीं मिलता है। मैं उसके साथ खड़ा हूँ। इसलिए आइए हम कंधा से कंधा मिलाकर उस महिलाओं का सम्मान करें, उस किसान का सम्मान करें। जय हिंद, वंदे मातरम। कादू सिंह उड़वे, अलीराजपुर।